जी हाँ दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने ही चैनल एचएन टीवी इंडिया पर। जी हाँ दोस्तों, आज हम बताएंगे मौसम का कैसा रहेगा मिजाज। जी हाँ दोस्तों, आप हमारे चैनल पर नया आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पास आए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लो। जी हाँ दोस्तों, संपूर्ण भारत का 21 मई 2021 का मौसम पूर्वानुमान हम आपको बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, गहरे निम्न दबाव का क्षेत्र कमजोर होकर निम्न दबाव में बदल गया है और आज शाम 5:30 बजे उत्तर पश्चिम मध्य प्रदेश में बना हुआ है। उत्तर प्रदेश पश्चिम दिशा में आगे बढ़ते हुए आज शाम तक इसके और कमजोर होने की संभावना है। पश्चिम विभाग जम्मू कश्मीर के ऊपर है। एक चक्रवर्ती हवाओं का क्षेत्र मध्य पाकिस्तान और उत्तर पश्चिम राजस्थान के आसपास के हिस्सों में बना हुआ है। जी हाँ दोस्तों, एक और चक्रवर्ती हवाओं का क्षेत्र असम के मध्य भाग पर बना हुआ है। एक और चक्रवर्ती हवाओं का क्षेत्र दक्षिणी पूर्व बंगाल की खाड़ी और आसपास के क्षेत्र पर बना हुआ है। पिछले 24 घंटे के दौरान देश भर में हुई मौसमी हालचाल हम आपको बताएंगे पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, पिछले 24 घंटे के दौरान पूर्वी राजस्थान, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और रेल सीमा में माध्यम से बारिश होने के साथ साथ एक दो स्थानों पर अति बारिश हुई है। जी हाँ दोस्तों, केरल अतिरिक्त तमिलनाडु, कोंगला और गोवा, पूर्वी मध्य प्रदेश और शेष पूर्वी भारत में एक या दो स्थानों पर हल्की सी मध्यम बारिश हुई है। हरियाणा, बिहार, झारखंड, गंगेय, पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, आड़म, निकोलम द्वीप समूह और मध्य महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में हल्की सी मध्यम बारिश हुई है। जी हाँ दोस्तों, अगले 24 घंटे के दौरान उत्तराखंड, पूर्वी उत्तर प्रदेश, झारखंड के कुछ हिस्सों में, उत्तर पूर्वी बुंदेलखंड और निकोबार द्वीप समूह, केरल के कुछ हिस्सों, तटीय कर्नाटक और रायलसीमा में हल्की सी मध्यम बारिश के साथ साथ स्थानों पर भारी बारिश की संभावना है। हिमाचल से उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों में, तमिलनाडु, तेलंगाना, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और लक्षद्वीप और तटीय आंध्र प्रदेश में हल्की सी मध्यम बारिश हो सकती है। जहाँ दोस्तों, झारखंड, गंगेय, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, लक्षद्वीप, जम्मू कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान, मुजफ्फरबाद और उद्दाम में हल्की बारिश के साथ एक या दो स्थानों पर मध्यम बारिश हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, आपने हमारे वीडियो में कीमती समय दिया। कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।